क्या आपको पता है छींक भी अल्लाह ताला की तरफ से एक नियामत है और सबसे पहले छींक आदम अलैहिस्सलाम को आई थी, जिसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़बान से सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह निकला। फिर अल्हम्दुलिल्लाह के बाद अल्लाह ताला ने खुद जवाब दिया या रहमकुल्लाह। हदीस में आया है कि छींक आदि गवाही है और ये बात तो साइंस ने भी प्रूव कर दी कि छींक के ज़रिए से हमारे अंदर के जरासीम और बैक्टीरियाज बाहर निकल जाते हैं। अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत नियामतें बनाई। अब तुम बताओ अल्लाह की कौन कौन सी नियामत को झुटलाओगे।